Hey, how are you, my dear children? Welcome to another super cool, super awesome, and absolutely amazing class, all India's most loved bio channel, VBiotonic. Thank you so much for your constant support, my dear children. I cannot begin to tell you how much it really means to us to have so many likes, subscribers and shares and ringing of the bell icon. Thank you so much. So here in today's class, I'm going to be teaching about post-fertilization changes in plants. Fertilization ho gaya, stigma style ovary ke through, the pollen grain has come and it has met the egg as well as the secondary nucleus. Iske baad kya hoga, ye main aapko aaj ki class mein sikhaungi. Thank you so much for all your love, because it's only because of your love that I've got two amazing awards at the Teachers Conclave, the National Teachers Conclave hosted by Vedantu every year. Right? Chaliye aage badhte hain. You must know ki agar aapko koi bhi problem aa rahi hai, koi bhi issue hai, matlab agar wo issue aapke simple issue ho sakta hai, ki notes kaise banane hain, last minute revision kaise karna hai, 10-12 नवंबर होने वाली है, मुझे बहुत डर लग रहा है, मेरी पढ़ाई नहीं हो रही है, क्या करना है, मतलब जो भी आपको प्रॉब्लम हो रही है, 25 नवंबर हो गई, आज क्या किया जाए. सो जस्ट मेक श्योर दैट यू जॉइन आवर टेलीग्राम ग्रुप, और आपका कोई भी प्रॉब्लम है, इट विल बी सॉल्व्ड राइट हियर. राइट, और ये रही हमारी एक बहुत प्यारी सी छोटी सी टीम. सो मेक श्योर यू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर आवर अमेजिंग चैनल, फॉर आवर अमेजिंग टीम विच इज वर्किंग सो हार्ड फॉर ऑल ऑफ यू. चलो, look at this beautiful gif. That's a cactus, by the way. It's an opuntia. Look at the fruit happening there, the fertilization happening, the calyx corolla falling off and the thalamus converting into a fruit, right? So what are post-fertilization changes, right? It's opening up, it'll get fertilized and then it'll get converted into a fruit. So let's see the post-fertilization changes in today's class. Post-fertilization is a series of events. Ek cheez nahi hoti hai. Color badli kar lete hain, chaliye. So post-fertilization is a series of events that take place after fertilization to develop a seed from an ovule and a fruit from a ovary. So the ovule turns into a seed. This is an MCQ question, right? And the ovary turns into a fruit. Is it clear? After double fertilization, each ovule develops into a seed. The ovary develops into a fruit, enclosing the seeds. Double fertilization ho gayi, main ek bar aapko bata deti hu. Double fertilization mein hum kya baat kar rahe hain, dobara se. To ye aapka stigma hai, ye aapka style hai, aur ye aapki ovary hai. Ovary ke andar embryo sac hai, right? Ye aapka egg apparatus hai, ye egg hai. साथ में दो साइनर्जिड हैं, दो एंटीपोडल्स, दो सेकेंडरी न्यूक्लियाई हैं, दो राइट और तीन ऊपर एंटीपोडल हैं. तो ये आ गया आपका पोलन ट्यूब, और ये पोलन ट्यूब में फर्स्ट मेल गैमेट. सो फर्स्ट मेल गैमेट फ्यूजेस विद द एग टू फॉर्म द जाइगोट विच फॉर्म्स अ सीड. सेकेंड मेल गैमेट जो है वो सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ ज्वाइन कर लेता है टू फॉर्म द एंडोस्पर्म, जो इस जाइगोट का फूड है. सो दिस इज डबल फर्टिलाइजेशन एंड ट्रिपल फ्यूजन. एस जी नवाश्चिन ने पॉलीगोनम फैमिली में डिस्कवर करके हमें बताया था. चलिए तो आगे बढ़ते हैं. तो क्या क्या है पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस? सबसे पहले तो एम्ब्रियो डेवलप होगा. सो जब फर्स्ट मेल गैमीट आपके एग के साथ फ्यूज करेगा, राइट, दैट इज कॉल्ड एम्ब्रियो फॉर्म होगा. और एम्ब्रियो कैसे कैसे फॉर्म होगा, आगे जाके क्या क्या होगा, इज योर एम्ब्रियो जेनेसिस. फिर आ जाइए आप एंडोस्पर्म में. किसमें आ जाइए? एंडोस्पर्म. एंडोस्पर्म क्या होता है बेटा? दिस इज द फूड फॉर द एम्ब्रियो, दिस इज द नरिशमेंट फॉर द एम्ब्रियो. सो दिस इज ऑलवेज ट्रिप्लॉइड, 3N होता है, ये ट्रिप्लॉइड होता है, इट इज 3N. इज इट क्लियर? राइट, वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज 3N, इट इज ट्रिप्लॉइड, करेक्ट. सो बाहर का जो कवरिंग होता है, जो टेस्टा टेगमेंट से बनता है, वो आपका सीड कोट है. टेस्टा एंड टेगमेंट वाला आपका सीड कोट है, और एंडोस्पर्म आपका फूड है. इज इट क्लियर? चलो,
सो हम क्या ये दोनों पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस देखेंगे. सबसे पहले हम देखेंगे कि कैसे एम्ब्रियो बन रहा है, और एम्ब्रियो रेडी हो गया, द एम्ब्रियो नीड्स फूड, द एम्ब्रियो नीड्स नरिशमेंट, सो वी नीड टू गिव फूड टू द एम्ब्रियो, दैट वी डू विद द हेल्प ऑफ एंडोस्पर्म. कम ऑन, सो नाउ लेट्स मूव अहेड माय डियर किड्स. एंडोस्पर्म, एंडोस्पर्म डेवलपमेंट यूजुअली प्रिसीड्स पहले एम्ब्रियो डेवलपमेंट. एम्ब्रियो तो आप तब डेवलप करोगे ना अगर आपके पास फूड है. सो एकदम फर्टिलाइजेशन होने के बाद 3N जो एम्ब्रियो, जिसको हम PEN भी कहते हैं, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, जो ट्रिप्लॉइड होता है, वो बहुत जल्दी जाइगोट से भी जल्दी, बहुत जल्दी माइटोसिस करके ग्रो करना शुरू हो जाता है. इट स्टोर्स न्यूट्रिएंट्स, व्हाट द एंडोस्पर्म दैट कैन बी यूज बाय द सीडलिंग और द फूड रिजर्व्स आर एक्सपोर्टेड टू द कॉटिलिडन्स. मोनोकॉट है तो एक कॉटिलिडन, जिसको हम स्क्यूटिलम कहते हैं, डाइकॉट हो तो दो कॉटिलिडन. तो एंडोस्पर्म अपने अंदर खाना रखता है और वो खाना कॉटिलिडन्स को देता है, विच आर यूज फॉर एम्ब्रियोजेनेसिस और नरिशमेंट ऑफ द एम्ब्रियो. रिजर्व फूड मटीरियल फिल्स इन द सेल्स ऑफ एंडोस्पर्म, इट प्रोवाइड्स नरिशमेंट न्यूट्रिशन टू द डेवलपिंग एम्ब्रियो. अगर कोई ऐसा एम्ब्रियो है जिसने एम्ब्रियोजेनेसिस कर लिया है, डेवलप हो गया है, पर तब तक भी रिजर्व फूड मटीरियल खत्म नहीं हुआ है, इट्स कॉल्ड अ एल्ब्यूमिनस सीड. Those seeds who keep the reserve of endosperm even after embryogenesis. Embryogenesis के बाद भी जो लोग खाना endosperm का save कर पाते हैं, उनको albuminous कहते हैं. जो save नहीं कर पाते, like pea plant, ex-albuminous, right? तो इसको देखते हैं डिटेल में. आइए इसको यहां कर लेते हैं. तो स्टिग्मा स्टाइल ओवरी, zygote बन गया यहां. यहां से आई होगी पोलन ट्यूब, ऐसे मेल गैमिट दिया, जाइगोट यहां डेवलप हो गया. जाइगोट, जाइगोट देख रहा है आपको डिवाइड. तो जाइगोट के ऊपर यहां पे क्या है, ये क्या है, जहां 2N फीमेल का था और सिर्फ 1N मेल का था, ये क्या बन गया, 3N. करेक्ट, ये सिर्फ और सिर्फ एंजियोस्पर्म्स में होता है. एंडोस्पर्म इज अ करेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ एंजियोस्पर्म्स. जिम्नोस्पर्म्स में भी होता है, पर फादर कुछ कंट्रीब्यूट नहीं करता है, मदर सिर्फ 2N देती है. तो जिम्नोस्पर्म्स का डिप्लॉयड होता है, बट ट्रिप्लॉयड एंडोस्पर्म इज अ करेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ एंजियोस्पर्म्स, एंड दैट इज व्हाई एंजियोस्पर्म्स आर मोस्ट डेवलप्ड, क्योंकि ये सबसे ज्यादा खाना दे पाते हैं. किसको दे पाते हैं सबसे ज्यादा खाना, ऑब्वियसली जायगोट को. डन एवरीबडी. तो ये रहा आपका 3N, समझ रहे हो, are you understanding, very good. और 3N ये कहां जाएगा, ये 3N is the food. किसके लिए food है ये, इस zygote के लिए. तो zygote में आप दिख रहे हो पहला division हो गया, horizontal division हुआ, right? नीचे का cell basal cell, ऊपर का cell terminal cell, फिर ऐसे डिवाइड होगा, एक और डिवाइड होगा, दिख रहे. तो धीरे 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 डिवाइड करते हुए नीचे का सेल तो बेसल कहलाएगा, पर ऊपर का जो सेल डिवाइड करता जा रहा है, ये देखो, ये हार्ट शेप्ड एम्ब्रियो बन गया. क्यों बेटा, क्यों ऐसा हो रहा है, ये जाइगोट है और ये एंडोस्पर्म है. तो फाइनली इस जाइगोट का जो ऊपर का पार्ट है, इसका जो मुंह है, फाइनली जाइगोट का जो ऊपर का पार्ट है, ये जाना चाहिए इसके अंदर, खाने के अंदर. तो दिख रहा है ये वाला पार्ट ऊपर को उठेगा, और ऊपर कौन है, ऊपर फूड है. किस फॉर्म में फूड है, एंडोस्पर्म के फॉर्म में, करेक्ट. तो ये डेवलप करता जा रहा है, फाइनली ये इतना डेवलप करेगा, नीचे रूट एपेक्स बनेगा, ऊपर कॉटिलिडन्स बन रहे हैं, शूट एपेक्स बनेगा, करेक्ट. ये शूट एपेक्स है, वो रूट एपेक्स है, ये टेस्टा टेगमेन सीड कोट्स हैं प्रोटेक्शन के लिए, दो सीड कोट टेस्टा टेगमेन. तो पहले ये हार्ट शेप का बन गया है एम्ब्रियो, कितना अच्छा डायग्राम है, ये हार्ट शेप का बन गया, बीच में क्लेफ्ट बनी है, तो ये नीचे को आएगा ऐसे, ये देखो, यस. और ये सस्पेंडर सेल्स है, नीचे सस्पेंड कर रहे हैं बेसल सेल, किसमें सस्पेंड कर रहे हैं, ताकि ऊपर का पार्ट कहां चला जाए, फूड में. इसकी और बड़ी फोटोग्राफ्स है, मैं आपको दिखाती हूं. डन. सो डेवलपमेंट ऑफ द एंडोस्पर्म, पहले डेवलपमेंट ऑफ द एंडोस्पर्म होगा ताकि खाना बने, और डेवलपमेंट ऑफ द एंडोस्पर्म के बाद होगा डेवलपमेंट ऑफ दी, यू आर राइट, एम्ब्रियो. क्योंकि पहले खाना बनना चाहिए. टाइप्स ऑफ एंडोस्पर्म, तीन तरह की एंडोस्पर्म होती है. वो एंडोस्पर्म जिसमें पहले सिर्फ न्यूक्लियर डिवीजन हो रहा है, सिर्फ न्यूक्लियाई डिवाइड कर रहे हैं, अभी तक बाहर साइटोप्लाज्म, सेल मेम्ब्रेन, सेल वॉल नहीं बनी है, वो कहलाएगा आपका न्यूक्लियर एंडोस्पर्म. दिख रहा है साथ के साथ ये न्यूक्लियाई है, न्यूक्लियाई के साथ के साथ सेल वॉल, सेल मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म बन रहा है, वो आपका सेलुलर एंडोस्पर्म. इट्स अ वेरी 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 इंपॉर्टेंट स्लाइड, और मैं कितना स्लोली ध्यान से पढ़ा रही हूं, प्लीज पे अटेंशन. और अगर ऐसा होगा
कि नीचे की तरफ एंडोस्पर्म बन रहा है जो सेलुलर है और ऊपर की तरफ एंडोस्पर्म बन रही है जो न्यूक्लियर है, जिसको फ्री न्यूक्लियर भी कहते हैं कई बुक्स में. फ्री न्यूक्लियर मतलब, इसको देखो आप ध्यान से, इसके ये सिर्फ न्यूक्लियाई हैं, इनके बाहर अभी तक ये देखो इनके बाहर साइटोप्लाज्म सेल वॉल बन चुका है, पर इस न्यूक्लियाई के बाहर साइटोप्लाज्म और सेल वॉल नहीं बना है. तो जब सिर्फ न्यूक्लियर डिवीजन हो रहा है दैट्स द न्यूक्लियर पार्ट, जब बाहर साइटोप्लाज्म और सेल वॉल बन गया दैट्स द सेलुलर पार्ट, एंड जब आधे में नीचे सेल्स हैं और ऊपर न्यूक्लियाई हैं दैट्स द हिलोबियल पार्ट. सो दीज आर द टाइप्स ऑफ एंडोस्पर्म्स ऑन द बेसिस ऑफ डेवलपमेंट. एंडोस्पर्म आर ऑफ थ्री टाइप्स, आइदर फ्री न्यूक्लियर व्हेन इट इज ओनली न्यूक्लियर डिवीजन, सेलुलर इफ न्यूक्लियर डिवीजन इज फॉलोड बाय सेल वॉल एंड सेल मेम्ब्रेन सिंथेसिस, और हिलोबियल अगर आधा न्यूक्लियर है और आधा फ्री, आधा न्यूक्लियर है और आधा फ्री न्यूक्लियर नहीं है, आधा में सेल वॉल बन रहा है. कितना सिंपल है, डन ऑल थ्री टाइप्स. चलिए सो आगे बढ़ते हैं. न्यूक्लियर एंडोस्पर्म, फ्री न्यूक्लियाई ये लिखा हुआ है, देखो फ्री न्यूक्लियाई दैट मींस यहां पे सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियाई है. इन द न्यूक्लियर टाइप ऑफ एंडोस्पर्म डेवलपमेंट द प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस डिवाइड्स रिपीटेड माइटोटिक डिवीजन करता है विदाउट द फॉर्मेशन ऑफ द वॉल्स. कोकोनट में ऐसा होता है, कॉटन में ऐसा होता है, जीमेज मक्कई के दाने में ऐसा होता है. वेरी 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 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, प्लीज इनको याद रखिए. सो कोकोनट, कॉटन, यस कपास, कॉटन एंड गॉसिपियम जिसको कहते हैं, एंड जीमेज. राइट, इज इट क्लियर? सो तीन तरह के एंडोस्पर्म्स हमने डिवाइड किए. कौन से हैं तीन तरह के एंडोस्पर्म्स? एक हम कहेंगे फ्री न्यूक्लियर, एक को हम कहेंगे सेलुलर, और तीसरे को हम कहेंगे हिलोबियल. सेलुलर एंडोस्पर्म फॉर्मेशन, इन द सेलुलर टाइप ऑफ एंडोस्पर्म डेवलपमेंट द फर्स्ट न्यूक्लियर डिविजन ऑफ द प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस इज इमीडिएटली फॉलोड बाय द वॉल फॉर्मेशन. जैसे ही न्यूक्लियस एक से दो हुआ, दो से चार हुआ, सात के साथ आप वॉल बना दीजिए, बिल्कुल वेट मत करिए, साइटोप्लाज्म लीजिए, कवर करिए. मतलब सेल डिवीजन की तरह प्रॉपर सेल, न्यूक्लियस को डिवाइड किया, साथ ही आपने वॉल बना दी. एग्जाम्पल पिटूनियाज एंड दतुराज. सो बोथ पिटूनियाज एंड दतुराज हैव दिस टाइप ऑफ सेल डिविजन. लेट्स मूव अहेड. सेलुलर एंडोस्पर्म, करेक्ट. हिलोबियल, सो इफ यू लुक एट द हिलोबियल एंडोस्पर्म व्हिच अकर्स इन अ प्लांट कॉल्ड एज एरोबियरस, इट्स एन इंटरमीडिएट. इंटरमीडिएट मीन्स इट्स इन बिटवीन. व्हाट इज इट इन बिटवीन? इट्स इन बिटवीन योर, वेरी गुड, इट्स इन बिटवीन योर सेलुलर एज वेल एज फ्री न्यूक्लियर. राइट, हिलोबियल टाइप ऑफ एंडोस्पर्म डेवलपमेंट इज प्रेवलेंट इन मोनोकॉटिलिडंस. मोनोकॉट्स में ज्यादा होता है, हाफ ऑफ इट विच इज, यार तू जी ले अपनी जिंदगी, बना फ्री न्यूक्लियर, तू भी जी ले अपनी जिंदगी, तू बना सेलुलर. सो कैन यू सी, नीचे सेल्स बन रहे हैं, ऊपर फ्री न्यूक्लियर बन रहा है. सो इट्स लाइक अ मिक्सचर ऑफ बोथ, इट्स बेस्ट ऑफ बोथ द वर्ल्ड्स. टनन, एम्ब्रियोजेनी. व्हाट इज एम्ब्रियोजेनी? एम्ब्रियोजेनी, लुक एट दिस ब्यूटिफुल स्लाइड. Direct MCQs will come from this beautiful slide. It's an awesome slide. Let's pay attention. So first, you just have an egg which gets fertilized by a sperm, right? So when you have the egg getting fertilized from a sperm, you form a zygote. What do you form? You form a zygote. Is that clear? Is that clear, everybody? Yup. Good boys and girls. So fir wo, uh-oh, what's happening? Okay. Then it forms, it divides. So you have two cells, the one on top, apex is the top, right down side by side, apex is the top. So you have the apical cell and base is the bottom area, right? मैं साथ के साथ मिटाती रहूंगी ताकि डायग्राम क्लस्टर ना हो, क्योंकि एक एक चीज आपको समझाना बहुत जरूरी है एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से. सो दो सेल, राइट? ऑक्टेंट का मतलब होता है आठ स्टेजेस. सो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, और ये आठ सेल है, आठवां सेल जिसके अंदर चार सेल बन चुके हैं. क्या आपको ये ग्लोब्यूलर की तरह नजर आ रहा है? देखो गोला सा बन चुका है, ग्लोब्यूलर. तो नीचे वाले जो सेल है, मतलब अगर मैं आपको दिखाऊं असली में कैसे डिवाइड कर रहा है, तो ये रहा आपका एम्ब्रियो सैक, ये रहा आपका एंडोस्पर्म, यहां था जायगोट. तो ये ऐसे डिवाइड कर रहा है, अब ग्लोब्यूल ऐसे बनेगा. तो इस ग्लोब्यूल के ऊपर ये क्या बनेगा? ये ग्लोब्यूल किस तरफ को जाएगा? ये ऊपर क्या है? एंडोस्पर्म. ग्लोब्यूल के ऊपर क्या है? वो नीचे के बेसल सेल क्यों बड़े हो रहे हैं? ये बेसल सेल क्यों इलोंगेट कर रहे हैं? ये क्यों बड़े हो रहे हैं? ये बेसल सेल क्यों बड़े हो रहे हैं? क्यों इलोंगेट कर रहे हैं बेसल सेल? ताकि हम
खाना ऊपर को भेज, इनको ऊपर को भेज सके क्योंकि खाना ऊपर है. सो आई नीड टू सेंड देम अप. इसीलिए बेसल सेल्स जो है वो बड़े हो रहे हैं. ठीक है, तो ऊपर वो देखो जो ऊपर वाले सेल्स हैं वो पहले ऐसे गोल बने, फिर गोला बने प्रॉपर, फिर वो रफली ऐसे डिवाइड करते हैं कि ट्राइंगुलर शेप ले रहे हैं, फिर बीच में क्लेफ्ट क्लेफ्ट बनने लगता है तो उसको हम हार्ट शेप कहते हैं, फिर टॉर्पीडो के फॉर्म लेता है, बीच में क्लेफ्ट बड़ा होता रहता है, एंड फाइनली आप देखो तो इसमें दो कॉटिलेडन बन गए, वन एंड टू बन गए कॉटिलेडन्स. इज इट क्लियर? और देखो ये नीचे का बेसल पार्ट उतना ही रहा, तो जितनी मैक्सिमम ग्रोथ हो रही है वो टॉप के पार्ट में हो रही है. द जाइगोट आफ्टर अ पीरियड ऑफ रेस्ट डेवलप्स इनटू अ एम्ब्रियो. रेस्ट के बाद जाइगोट एम्ब्रियो में बन जाता है. द प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट ऑफ मेच्योर एम्ब्रियो फ्रॉम डिप्लॉयड जाइगोट इज कॉल्ड एज एम्ब्रियोजेनेसिस. पूरा एम्ब्रियो बनना सिर्फ दो सेल वाले जाइगोट से, डिप्लॉयड एन प्लस एन टू एन वाले जाइगोट से एम्ब्रियोजेनेसिस कहलाता है. द जाइगोट गिव्स राइज टू द प्रो एम्ब्रियो, एक जो छोटा बच्चा एम्ब्रियो, और सब्सिक्वेंटली पूरे का पूरा इस हार्ट शेप का ग्लोब्यूलर एम्ब्रियो बनकर तैयार हो जाता है जिसके पास दो कॉटिलेडनरी लीव्स भी होते हैं. तो फर्टिलाइज्ड एग ऊपर का देखो लाइट ग्रीन, एक से पैरेट ग्रीन कलर से दिखाया है, तो वो बड़ा होता जा रहा है. ऑक्टेंट आठ सेल बनेंगे, ग्लोब्यूलर ट्राइंगुलर हार्ट शेप टॉर्पीडो, और फाइनली दो कॉटिलेडन्स आपको नजर आएंगे. सिंपल. ये आपका सीड है, ये आपका फ्लावर है. चलिए तो एम्ब्रियो ऑफ डाइकॉटिलेडन्स दिख रहा है आपको, दो कॉटिलेडन्स नजर आएंगे. मोनोकॉट्स में एक ही होगा, उसका नाम स्क्यूटेलम होता है. राइट, आपको पता होना चाहिए रेडिकल से रूट बनती है, प्लूम्यूल से शूट बनता है. करेक्ट. रूट कैप, रूट कैप को हम कोलियोराइजा भी कह सकते हैं. शूट जो होता है टिप, ग्रोइंग टिप, उसको प्लूम्यूल कहते हैं. इसकी जो टिप होती है कवरिंग, उसको हम कोलियोप्टाइल भी कह सकते हैं. ये दोनों कॉटिलेडन्स है. कॉटिलेडन के ऊपर का पार्ट कहलाएगा एपिकॉटाइल, और कॉटिलेडन के नीचे का पार्ट कहलाएगा हाइपोकोटाइल. कुछ भी चीज जो कॉटिलेडन के ऊपर है वो बेसिकली एपिकोटाइल है, जो नीचे का पार्ट है वो हाइपोकोटाइल है. रूट्स निकलती हैं रेडिकल से, रेडिकल का कवरिंग कहलाता है कोलियोराइजा. शूट निकलता है प्लूम्यूल से, प्लूम्यूल का कवरिंग कहलाता है कोलियोप्टाइल. आ जाइए इसको डिटेल में पढ़ लेते हैं. अ टिपिकल डाइकॉटिलेडनस एम्ब्रियो कंसिस्ट ऑफ एम्ब्रियोनल एक्सिस. एक एक्सिस है ना जिसपे डेवलप कर रहा है, उस एक्सिस का नीचे का टिप रेडिकल, ऊपर का टिप प्लूम्यूल, प्लूम्यूल का कवरिंग कोलियोप्टाइल, रेडिकल का कवरिंग कोलियोराइजा. द पोर्शन ऑफ द एम्ब्रियोनल एक्सिस अबव द कॉटिलेडन्स, ये कॉटिलेडन है मान लो, तो ये कॉटिलेडन के ऊपर का पार्ट क्या कहलाएगा, और ये कॉटिलेडन के नीचे का पार्ट क्या कहलाएगा. हाइपोकोटाइल से क्या निकलेगा, रेडिकल. एपिकोटाइल से क्या निकलेगा, प्लूम्यूल. प्लूम्यूल का टिप क्या कहलाएगा, कोलियोप्टाइल. ये टिप क्या कहलाएगा, कोलियोराइजा. तो ये मान लीजिए कॉटिलेडन है, कॉटिलेडन के ऊपर का पार्ट एपिकोटाइल, नीचे का पार्ट हाइपोकोटाइल. हाइपोकोटाइल की टिप क्या बनाएगा, कोलियोराइजा. एपिकोटाइल की टिप क्या बनाएगा, कोलियोप्टाइल. ऊपर का पार्ट रेडिकल, नीचे का पार्ट रेडिकल, ऊपर का पार्ट प्लूम्यूल. आर फॉर रूट, आर फॉर रेडिकल. डन एवरीबॉडी. मोनोकॉट्स, मोनोकॉट्स के पास एक कॉटिलेडन होता है, उस कॉटिलेडन का नाम, जो मोनोकॉट्स का कॉटिलेडन है उसका नाम स्क्यूटेलम भी हो सकता है. स्क्यूटेलम का नाम होता है मोनोकॉट्स का कॉटिलेडन. राइट. सो एम्ब्रियोज ऑफ मोनोकॉट पोजेस ओनली वन कॉटिलेडन. द कॉटिलेडन इज टर्म्ड एज स्क्यूटेलम इन द ग्रास फैमिली. जी मेज, मकई, जितने भी ग्रास होते हैं, पोएसी फैमिली मेंबर्स, पोएसी. रूट कैप में एक अनडिफ्रेंशिएटेड शीथ है, कवरिंग है, जो अभी तक जिसने रूट, मतलब रूट का कोई फंक्शन अभी तक किया ही नहीं है, डिफरेंशिएट नहीं किया, कोई स्पेसिफिक फंक्शन नहीं किया, कोई काम शुरू नहीं किया, उसको हम अनडिफरेंशिएटेड कवरिंग को कोलियोराइजा कहते हैं. और जो टिप पे होता है उसको कोलियोप्टाइल कह सकते हैं. पोर्शन ऑफ एम्ब्रियोनिक एक्सिस विच इज लोकेटेड अबव द स्क्यूटेलम. अगेन स्क्यूटेलम कॉटिलेडन है, तो स्क्यूटेलम के ऊपर एपिकोटाइल, स्क्यूटेलम के नीचे हाइपोकोटाइल. देखिए आप इस डायग्राम पे देखिए, इसलिए इस तरफ ले लेते हैं पेन का मार्कर. ये रेडिकल है रूट का पार्ट, रूट कैप है कवरिंग कोलियोराइजा. शूट एपिक्स एपिब्लास्ट, मतलब ये नए लीव्स वगैरह अभी नया बनाएगा. कोलियोप्टाइल, क्योंकि ये आपका प्लूम्यूल होगा. और कॉटिलेडन स्क्यूटेलम. इन्हीं पे क्वेश्चंस आते हैं, स्क्यूटेलम पे बहुत क्वेश्चन आए. ये सारे पोएसी फैमिली मेंबर्स के साथ यही होता है.
अब आ जाओ डेवलपमेंट ऑफ सीड पे. द फर्टिलाइज्ड ओव्यूल फॉर्म्स द सीड. जब ओव्यूल फर्टिलाइज होगा तो सीड बनेगा. ओव्यूल इंक्रीजेस ग्रेटली इन साइज. द इंटेग्यूमेंट्स ड्राई अप. राइट, सीड बन रहा है जो उसकी टेस्टा टेगमेंट की कवरिंग है. देखो आप दाल को भिगाओ तो छिलका निकलता है. आप चने भिगाओ, बड़े बड़े काबुली चने को भिगाओ तो छिलका निकलता है. कभी कोई किसी को छिलका निकला है? पूरे पूरा मोटा मोटा छिलका नहीं, छिलका बहुत पतला होता है, ड्राई होता है. तो जैसे ही सीड डेवलप होता है उसके बाहर का जो टेस्टा टेगमेंट होता है, जो कवरिंग्स होती हैं, वो ड्राई अप हो जाती है और दाल का छिलका बन जाती है. द आउटर वन बिकम्स हार्ड और लेदरी एंड फॉर्म्स द आउटर सीड कोट. अगर आप मक्की का भी दाना खाओगे तो आप मक्की को ऐसे खा रहे हो जो छिलका निकलता है. राइट, तो आउटर हो गया आपका टेस्टा. जो इनर वन है वो फिर भी रहती है, वो दाल भिगोने वगैरह के बाद जाती है, उसको हम कहते हैं टेगमेन. राइट, न्यूसिलस होता है. न्यूसिलस इज जनरली यूज्ड अप ड्यूरिंग द डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो. न्यूसिलस जो है वो आपका पैरेन्काइमेटस टिश्यू है, 2N है, फोटोसिंथेसिस करता है, इसके अंदर सेल्स होते हैं जिनके पास क्लोरोप्लास्ट है. सो न्यूसिलस इज जनरली यूज्ड अप ड्यूरिंग द डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो, बट कई बार ये रिमेन्स आउटसाइड द एंडोस्पर्म इन अ फॉर्म ऑफ थिन लेयर कॉल्ड पेरिस्पर्म. बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूसिलस जनरली तो यूज अप हो जाता है. जनरली पैरेन्काइमेटस टिश्यू है न्यूसिलस, फिलर टिश्यू है, वो उसमें ग्रीन सेल्स होते हैं, क्लोरोप्लास्ट वाले, फोटोसिंथेसिस करते हैं. 90% ऑफ द टाइम्स न्यूसिलस को पूरा एम्ब्रियो खा जाएगा, स्वीट डिश की तरह. खाना खा लिया, खाना आपका एंडोस्पर्म है, तो उसने पूरा खाना खा लिया अपना, एंडोस्पर्म खत्म कर लिया, पर फिर भी कई बार न्यूसिलस को भी खाएगा. राइट, पर कई बार न्यूसिलस बच जाता है. अगर वो बचा रह जाए छिलके की तरह, वो बचा रह जाए, तो उसको पेरिस्पर्म कहते हैं. एंडोस्पर्म आपका खाना है, स्वीट डिश न्यूसिलस है पेरिस्पर्म. A scar is usually visible on one side of the outer seed coat, जहां से वो फ्यूनिकल पे लगा हुआ था. यहां पे एक छोटा सा स्कार है, वो हाइलम की जगह पे एक स्कार होता है, माइक्रोपाइल की जगह पे होता है जहां पानी जाता है. राइट, देखो वो स्टॉक से लगा हुआ है, वहां स्कार है. विद दीज चेंजेस द ओव्यूल टर्न्स इनटू द सीड एंड एंटर्स अ पीरियड ऑफ डॉर्मेंसी, क्योंकि उसके अंदर एब्सेसिक एसिड है. अब इस सीड को आपने जर्मिनेट करवाना है तो इसके अंदर जिबरलिक एसिड दो. हम ऑल्टरनेट क्लास में पढ़ रहे हैं, जिबरलिक एसिड दीजिए. जिबरलिक एसिड अमाइलेज सिक्रीट करवाएगा, डॉर्मेंसी को ब्रेक करवाएगा. फाइनली इसके बाहर की जो ओवरी है वो राइपन हो जाएगी और फ्रूट बन जाएगा. डन. सो देख लीजिए डेवलपमेंट ऑफ अ सीड. ये आपका एम्ब्रियो है, एपिकोटाइल आपको पता है, मोनोकॉट का एम्ब्रियो, डाइकॉट का एम्ब्रियो आपको पता है, कॉटिलिडन के ऊपर वाला पार्ट एपिकोटाइल, कॉटिलिडन के नीचे वाला पार्ट हाइपोकोटाइल, रूट निकलने वाला पार्ट रेडिकल, उसकी कवरिंग कोलियोराइजा, शूट निकलने वाला पार्ट प्लूम्यूल, ये कॉटिलिडन्स हैं, और टेस्टा टेगमेन सीड कोट्स हैं. ये बीन सीड है डाइकॉट, वो कौन सीड है? मोनोकॉट. मोनोकॉट के कॉटिलिडन को स्क्यूटेलम कहते हैं. डन एवरीबॉडी. नॉन एंडोस्पर्मिक वर्सेस एंडोस्पर्मिक सीड. कई सीड ऐसे होंगे जो अपनी एंडोस्पर्म को बचा कर रखेंगे. पूरा जाइगोट बन गया फिर भी एंडोस्पर्म बची हुई है. जिन सीड्स में एंडोस्पर्म बची हुई है वो एंडोस्पर्मिक सीड्स हैं. एल्ब्यूमिनस. जिनमें नहीं बची है एक्स एल्ब्यूमिनस और नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स. बहुत इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से. सो नॉन एंडोस्पर्मिक और एक्स एल्ब्यूमिनस सीड्स. सो नॉन एंडोस्पर्मिक और एक्स एल्ब्यूमिनस सीड्स क्या है? इनके अंदर एंडोस्पर्म इज कंप्लीटली कंज्यूम, बिल्कुल नहीं बचा है. बहुत भुखड़ बच्चे हैं ये, सब खाना खा जाते हैं. बाय द डेवलपिंग एम्ब्रियो. एम्ब्रियो ने बिल्कुल भी एंडोस्पर्म बचा के नहीं रखी. जब सीड मेच्योर होगा तो एंडोस्पर्म बचेगी ही नहीं, उसने सारी एंडोस्पर्म खत्म कर दी. द फूड इज स्टोर्ड इन कॉटिलिडन्स, एग्जाम्पल पीज, ग्राउंडनट्स, बीन्स. जनरली फेबिएसी फैमिली, लेग्यूमिनेसी फैमिली बिल्कुल भी एंडोस्पर्म बचाकर नहीं रखता है. नॉन एंडोस्पर्मिक या एक्स एल्ब्यूमिनस सीड्स कहलाते हैं. एंडोस्पर्मिक और एल्ब्यूमिनस सीड्स वो हैं where the endosperm is not consumed by the developing embryo and food is stored in the form of endosperm. Endosperm बचता है. In fact, castor में तो extra food carnicle के नाम से भी पाया जाता है. Castor and coconut बिल्कुल भी endosperm completely use नहीं होता. Endosperm बचा के रखते हैं.
देखो सीड बचाए, ये कॉटिलेडन बन गए देखिए, और बाहर ये पूरा ब्लू कलर का एंडोस्पर्म है। तो जो एंडोस्पर्म बचाकर रखते हैं उनको हम एंडोस्पर्मिक सीड्स या एल्ब्यूमिनस सीड्स कहते हैं। कोकोनट का ऑयल उसी से निकलता है एंड कैस्टर। अब आ जाइए आप सीड डॉर्मेंसी पे, दिख रहा है आपको पीच, सीड डॉर्मेंसी पे आ जाइए। सीड जो है वो आप अपनी दालें देखो, राजमा देखो, जितने भी देखो वीट, गेहूं, चावल, दाल, सब कुछ आप कितनी कितनी देर, एक एक साल तक इनको किचन में डब्बों में डाल के स्टोर करके रख सकते हो, इनको कुछ भी नहीं होता है। इज इट क्लियर एवरीबडी? सो इन सेवरल प्लांट्स इज जर्मिनेट एज सून एज दे हैव अंडरगॉन मैच्योरेशन एंड प्रोवाइड प्रॉपर कंडीशंस फॉर जर्मिनेशन। बीन का सीड हो गया, पी हो गया, मेज हो गया, जैसे ही फुली फॉर्म हो गए मिट्टी में डालो जर्मिनेट हो जाते हैं। बट इन सम प्लांट सीड्स आर इनकेपेबल ऑफ जर्मिनेशन बिकॉज ऑफ सम इनहिबिटरी फैक्टर्स। ये जो है बीन्स, पीस, मेज, ये बहुत जोशीले हैं, जैसे ही कंप्लीट हुआ इनका डेवलपमेंट बोलते हैं डालो मिट्टी में दोबारा आ जाएंगे। इनमें कोई भी डॉर्मेंसी पीरियड नहीं होता। आप रख सकते हो इनको अंधेरे में डॉर्मेंट बना के, बट इनको जरूरत नहीं होती। बट इन सम प्लांट्स कई इनहिबिटरी फैक्टर्स होते हैं, सच सीड्स आर अनेबल टू जर्मिनेट इवन अंडर सूटेबल कंडीशंस, दिस इज कॉल्ड अ सीड डॉर्मेंसी। आपको पता है लोटस का सीड 1200 साल तक डॉर्मेंट रहता है, राइट? 1200 साल तक। तो इनको स्पेशल ट्रीटमेंट देना पड़ता है जिबरलिक एसिड का, जिबरलिक एसिड के ट्रीटमेंट की वजह से सीड डॉर्मेंसी ब्रेक होती है। सो जिबरलिक एसिड विल ब्रेक सीड डॉर्मेंसी, वेरी वेरी सिंपल। सो चलिए इसी के साथ आज की धुरंधर क्लास हमारी खत्म होती है, हम अगले हफ्ते या कल शायद फिर मिलेंगे। Till that, this is Dr. Vani signing off. Lots of love, my dear children. Take care. Bye-bye. Keep liking, sharing, subscribing to our amazing channel. And do join our Telegram group. Much love to each one of you. I'm going to see you soon. On behalf of the entire team, take care. Bye-bye.